गर्भावस्था के दौरान शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाती है। इसीलिए मौसम बदलने पर सर्दी, खांसी या बुखार होना बहुत आम बात होती है। लेकिन इस समय दवाइयां सोच समझकर लेनी चाहिए, क्योंकि इसका सीधा असर घर में पल रहे शिशु पर भी पड़ सकता है। तो आपको कौन कौन से घरेलू उपाय करने चाहिए? नंबर 1, गुनगुना पानी पिए। सर्दी, खांसी या फीवर होने पर आपको ठंडा पानी नहीं पीना है, आप गुनगुने पानी का सेवन कर सकते हैं। अगर गुनगुने पानी का सेवन नहीं किया जाता है तो आपको पानी उबाल कर रखना है और उसका ही सेवन करना चाहिए। जब आप गुनगुने पानी का सेवन करते हैं तो इससे गले में जो खराश या जो गले में जमाव होता है उसमें आपको राहत मिलती है। तो हो सके तो गुनगुने पानी का सेवन करें। नंबर 2, भाप लेना। अगर आपकी नाक बंद है या गले में खराश है या आपको बुखार भी हो रहा है तो भी आप भाप का सेवन कर सकते हैं। गर्भावस्था के दौरान सिर्फ पानी का ही भाप लेना चाहिए, इसमें किसी भी प्रकार की कोई भी दवाई का इस्तेमाल ना करें। आप चाहें तो पानी में तुलसी, तेज पत्ता या दालचीनी, लौंग, इन चीजों का सेवन करके भी आप भाप ले सकते हैं, मगर किसी भी प्रकार की दवाई या वेपोरब का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। नंबर 3, हल्दी वाला दूध। रात को सोने से पहले 1 गिलास गुनगुने दूध में चुटकी भर हल्दी मिलाकर उसका सेवन कर सकते हैं। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और इम्यूनिटी बूस्टर गुण होते हैं, जिससे आपके बुखार, जुकाम और सर्दी में आराम मिलता है। तो आप हल्दी दूध का सेवन कर सकते हैं। नंबर 4, तुलसी और अदरक का काढ़ा। आपको 5 से 6 तुलसी के पत्ते, थोड़ा सा अदरक, साथ ही आप चाहें तो उसमें काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और इलायची मिलाकर इसका काढ़ा बना सकते हैं और इस काढ़े को शहद डालकर धीरे धीरे पी सकते हैं। इससे आपके गले में खराश में मदद मिलती है, साथ ही सर्दी में भी आराम मिलता है। नंबर 5, आराम और नींद। गर्भवती महिलाओं को इस दौरान ज्यादा से ज्यादा आराम करना चाहिए ताकि आपका शरीर जल्दी से रिकवर हो सके और शरीर को रिकवरी के लिए जो समय मिलना चाहिए वो मिल सके। इसलिए कोशिश करें, अगर आपको गर्भावस्था के दौरान सर्दी, खांसी या फीवर है तो आपको पर्याप्त मात्रा में आराम भी करना चाहिए। गर्भावस्था के दौरान हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता थोड़ी सी कम होती है, इसलिए हमें रिकवरी में समय लग सकता है। क्या ना करें? कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत जरूरी है। नंबर 1, बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी दवाई लेने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि गर्भावस्था के दौरान अगर आप कोई भी दवाई ले रहे हैं तो उसका असर घर में पल रहे शिशु पर पड़ सकता है। इसलिए बिना डॉक्टर की सलाह के दवाई लेने से आपको बचना चाहिए। खुद से एंटीबायोटिक या पेन किलर आपको बिल्कुल भी नहीं लेना। कई बार जो महिलाएं हैं वो मेडिकल स्टोर से जाकर एंटीबायोटिक या पेन किलर या पैरासिटामोल ऐसी दवाइयां ले लेती हैं जिसका सेवन उनको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। ठंडा पानी, आइसक्रीम या बहुत ठंडी चीजों का सेवन करने से आपको गर्भावस्था में इस समय बचना चाहिए। अगर आपको बुखार 100 डिग्री से ज्यादा है तो आपको डॉक्टर के पास तुरंत जाना चाहिए, या आपको जो खांसी है वो 2 दिन से ज्यादा रह चुकी है तो भी आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाके संपर्क करना चाहिए। अगर आपको प्रेगनेंसी के दौरान सर्दी, खांसी या फीवर है तो आपको देखना चाहिए कि आपको डॉक्टर के पास कब जाना है। अगर बुखार लगातार रह रहा है या लगातार बढ़ रहा है, खांसी में बलगम या सांस लेने में आपको तकलीफ हो रही है तो आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना चाहिए। या शरीर में कमजोरी महसूस हो रही है तो भी आपको तुरंत अपने गायनेकोलॉजिस्ट से संपर्क करना चाहिए। घर के नुस्खे तभी तक सही हैं जब तक ये लक्षण हल्के होते हैं। अगर आपके ये लक्षण ज्यादा हैं तो आपको जो घरेलू नुस्खे हैं वो नहीं करने चाहिए और तुरंत अपने डॉक्टर से मिलना चाहिए। हल्की सर्दी, खांसी या फीवर होने पर ये घरेलू उपाय काम करते हैं, मगर अगर आपको जो बुखार है वो लगातार रहे या खांसी बहुत ज्यादा है, 2 दिन से ज्यादा हो जाए, शरीर में कमजोरी हो, तो आपको तुरंत डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये जानकारी से आपको मदद मिली होगी। आपकी प्रेगनेंसी का कौन सा महीना चल रहा है, कहाँ से आप हमारी ये वीडियो देख रहे हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।
अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों को शेयर जरूर करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। बेबी केयर फैमिली पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे आपको हमारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इंस्टाग्राम या फेसबुक पर अगर आप हमें देख रहे हैं तो प्लीज हमें फॉलो जरूर करें। हम आपके लिए लेकर आते हैं प्रेगनेंसी और बेबी केयर से जुड़ी ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस। कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट करके लिख सकते हैं। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।